लेक्चर्स में आपको बताया था, मैंने आपको कुछ फंडामेंटल बेसिक्स आइडियाज दिया था रिगार्डिंग R इज इक्वल टू रो L बाय A, वेयर रो इज इक्वल टू रेजिस्टिविटी दैट इज ओम सेंटीमीटर, L इज द लेंथ ऑफ वायर, this is a conductor or this is a wire, where L is equal to length of wire and area that is the cylindrical cross section of that wire. तो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था what if we increase that length of wire, what if we increase the length of wire, अगर मैं वायर की लेंथ को इंक्रीज करता हूं तो रेजिस्टेंस, सी रेजिस्टेंस की वैल्यू देखो 1.59 ओम है एट हाईएस्ट लेंथ बिगर लेंथ और लार्जर लेंथ, रेजिस्टेंस इक्वल टू 1.59 ओम। अब मैं क्या कर रहा हूं, लेंथ को डिक्रीज कर रहा हूं। अब लेंथ को मैंने डिक्रीज किया, अब देखो रेजिस्टेंस की वैल्यू डिक्रीज हो रही है, लेंथ डिक्रीज किया रेजिस्टेंस डिक्रीज हो रही है, लेंथ डिक्रीज किया रेजिस्टेंस डिक्रीज हो रही है। सो ये ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट्स होती है R इज इक्वल टू रो L बाय A, जिस पर सिनर्जी एग्जाम्स में लास्ट 4 और 5 ईयर से पूछे जा रहे हैं। सेम अगर मैं सिलिंड्रिकल एरिया, इसकी कुछ क्रॉस सेक्शन एरिया है, वायर एक सिलिंड्रिकल क्रॉस सेक्शन एरिया होती है, अगर मैं इसके सिलिंड्रिकल क्रॉस सेक्शन एरिया को इंक्रीज करूं, सिलिंड्रिकल क्रॉस सेक्शन एरिया को इंक्रीज करूंगा तो रेजिस्टेंस को आपको ऑब्जर्व करना है, रेजिस्टेंस की वैल्यू किस तरह चेंज होगी। सी मैं एरिया इंक्रीज कर रहा हूं, एरिया इंक्रीज किया, रेजिस्टेंस क्या हो रहा है, देखो एरिया इंक्रीज किया रेजिस्टेंस डिक्रीज हो रही है, एरिया इंक्रीज किया रेजिस्टेंस डिक्रीज हो रही है। अब मैं एरिया को डिक्रीज कर रहा हूं, रेजिस्टेंस इंक्रीज हो रही है, एरिया डिक्रीज कर रहा हूं, रेजिस्टेंस इंक्रीज हो रही है, इसकी एरिया अगेन डिक्रीज करता हूं तो रेजिस्टेंस इंक्रीज हो रही है। आप देख सकते हो रेजिस्टेंस इंक्रीज हो रही है, ये देखो, ठीक है। तो ये बेसिक्स कॉन्सेप्ट्स होते हैं। चलो तो इस पे आज हम न्यूमेरिकल्स लगाएंगे जो ऑलरेडी सिनर्जी इंजन एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो आप देख सकते हो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आस्क्ड इन सिनर्जी एग्जाम, तो द रेजिस्टेंस ऑफ अ 10 मीटर लॉन्ग वायर इज 10 ओम इफ its length is increased by 25% by stretching the wire uniformly, the resistance of wire will change to। इसकी सिंपल सी मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूं। ऐसी क्वेश्चंस काफी इजी क्वेश्चंस होती है, काफी स्कोरिंग क्वेश्चंस होती है और ऐसे क्वेश्चंस लास्ट 4-5 ईयर से कंटिन्यूअसली सिनर्जी इंजन एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं।